बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं वकास और आप देख रहे हैं दी नॉलेज हब। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपका कंप्यूटर बहुत तेज़ी से हवा दे रहा है और गर्म हवा दे रहा है और आपका जो फैन स्पीड है वो उसकी ओवर स्पीडिंग जा रही है, तो किस तरह से आप उसे नॉर्मल स्पीड पे लेके आ सकते हैं। ठीक है जी। दोस्तों इसकी सबसे मेन वजह एक तो ये होती है कि समटाइम ऐसा होता है कि आपने जैसे रैम की स्लॉट्स हैं वो गलत लगाई होती हैं। ठीक है, उसके बाद इसकी एक वजह ये होती है, हो सकता है कि आपकी हीट सिंक के अंदर इतना कचरा फंसा हो कि हवा अच्छे से ना निकल रही हो और आपका जो प्रोसेसर है वो हीट अप हो रहा हो। और इसकी एक और वजह कि शायद प्रोसेसर के ऊपर पेस्ट जो सी होती है, प्रोसेसर हीटिंग पेस्ट जो सी होती है वो ना लगी हो, और इसकी एक वजह ये भी होती है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक कंप्यूटर दिखाऊंगा जो कि बहुत ज्यादा ओवर हीटिंग की वजह से शोर कर रहा है और किस तरीके से हम उसे नॉर्मल स्पीड पे लेके आएंगे और किस तरह से इसको ठीक करेंगे। तो आज की इस वीडियो में हम ये देखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं बगैर टाइम जाए किए। इससे पहले दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें ताकि इस तरह की टेक्निकल वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो जी दोस्तों हम अपने कंप्यूटर पे आ चुके हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको इसकी आवाज सुनाता हूँ जो कि ये शोर करता है। यहाँ से ये ऑन करते हैं हम इसको। ये आहिस्ता आहिस्ता इसकी स्पीड, फैन की स्पीड बढ़ना शुरू हो गई है। आप देख सकते हैं कि इसकी स्पीड कितनी ज्यादा हो चुकी है। यही आवाज होती है जो कि बहुत ज्यादा इरिटेट कर रही है और मजीद ये आवाज बढ़ती चली जा रही है। ठीक है जी। तो यही दोस्तों ये आवाज़ इतनी इरिटेटिंग होती है कि बंदा कोई भी अपना सुकून से काम नहीं कर सकता। सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, आपने इसकी रैम को देख लेना है कि यहाँ पे अगर यहाँ पे आपको इसका काफ़ी ज़्यादा पार्टिकल्स जो है इसके ऊपर कार्बन वगैरह आ जाता है तो आपने इसको अच्छी तरह इरेजर, लेड पेंसिल को मिटाने वाली रेज होती है उससे आपने इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है। ठीक है जी। साफ़ करके आपने दोबारा इसमें लगाना है। ठीक है जी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपने क्या करना है, इसकी हीट सिंक को ओपन करेंगे हम और इसकी हीट सिंक में देखते हैं कि क्या मसला है। ठीक है जी। इसको ओपन करना है, आपने ओपन करके आपने इसको ध्यान से इसको निकाल लेना है। ठीक है। अब यहाँ पे अगर तो आपके पास कोई ब्लोअर वगैरह है तो आपने इसको अच्छे से साफ कर लेना है। अगर नहीं है आपके पास ब्लोअर वगैरह, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आपने क्या इस तरीके से ब्रश के साथ इसको अच्छे से साफ कर लेना है। ठीक है जी। और दूसरी बात दोस्तों यहाँ पे आपको एक चीज़ बताऊँ कि यहाँ पे ये देखें इसकी जितनी हालत बुरी है इसका आवाज़ करना ही बनता है। ठीक है। यहाँ पे देखिए किस कदर ये ब्लैक हुआ है और हमारी पेस्ट भी ना उसके ऊपर है ना इसके ऊपर है, पेस्ट भी बिल्कुल ख़त्म हुई है। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले इस प्रोसेसर को निकालेंगे हम। इसके अंदर ये देखें प्रोसेसर ये हमारा और ये पिनलेस प्रोसेसर है। कोडोडोर में जितने भी आते हैं वो पिनलेस ही आते हैं। ठीक है। और इसकी पिन्स इसके अंदर होती हैं ये चीज़। और अगर ये आपने ध्यान से प्रोसेसर लगाना, क्योंकि अगर इसकी पिन ख़राब हो गई तो दोबारा ठीक करना बहुत मुश्किल हो जाता है इनका। तो यहाँ पे दोस्तों आपने अच्छे से इसको साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद आपने बी केयरफुल, इसको ध्यान से यहाँ पे लगा देना है। लगाने के बाद आपने इसको बंद करना है और यहाँ पे आएंगे हम अपनी हीट सिंक पे। हीट सिंक पे आने के बाद हम इसे अच्छे से साफ करेंगे पहले तो। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे अपने इसे साफ कर लेना है इस तरीके से। ठीक है। इसकी जो सी असल कलर है आपने वो नीचे से निकाल लेना है, कॉपर कलर का होता है ये। तो आपने अच्छे से इसको साफ कर लेना है। इस तरह का एक आपको इंजेक्शन मिल जाएगा मार्केट से इजीली। ये प्रोसेसिंग हीटिंग पेस्ट होती है और ये बहुत काम आती रहती है। 200-250 का ये आप लेके अपने घर में रखें ताकि आपको ये काम देता रहे। ठीक है जी। उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसके प्रोसेसर के ऊपर थोड़ी सी ये डाले हैं। ठीक है। ये डालने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपने क्या करना है, इसको ध्यान से इसको वापस लगा दें। ठीक है जी। यहाँ पे हम इसे रखेंगे और यहाँ से आपने इसको बंद कर देना है।
ये सीमो सेल है इसका। आपने इसको अच्छे से देख लेना है कि अगर तो जुबान लगा के अगर तो इसमें है थोड़ा बहुत आपको महसूस होता है तो ठीक है, वरना इसको भी आप चेंज कर लें। ये भी ठीक है। फिर यहाँ पर ये कौन सी आपकी रैम की पोर्ट्स नज़र आ रही हैं, ये भी आपने साफ़ कर लेनी अच्छी ब्रश के साथ। ठीक है जी। अगर आपके पास पेट्रोल वगैरह है तो आप उससे भी कर सकते हैं। ध्यान से आपने कोई इसका कोई चीज़ नहीं तोड़ देनी, फूक वगैरह मार के भी आपने साफ़ कर लेना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपने GIM1 में इसकी लगा देनी है। इसको करेंगे अब हम ऑन और देखते हैं इसकी क्या पोजीशन है। यहाँ पे ये देखें दोस्तों, हमारा जो PC है ये ऑन हो चुका है और इसकी आवाज़ बिल्कुल नॉर्मल फैन की तरह ही अब आ रही है। अब कोई शोर किसी चीज़ को नज़र नहीं आ रहा। आपको मैं यहाँ पे अपना जो सा PC है वो भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये देखें, ये हमारा PC है, ये इसकी केबल्स लगी हुई हैं इसमें, और यहाँ पे PC हमारा ऑन है और हमारा जो फैन है ये एक्यूरेट स्पीड के साथ चल रहा है। तो आई होप दोस्तों ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपके लिए ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर कर दें और इसी तरह की टेक्निकल वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं किसी और टेक्निकल वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।